जय माता की दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे नए व्लॉग में। और अभी हूँ मैं लकड़ी वाली दुकान पर। यहाँ पे शुरू है जो चौखटे ठोकनी थी ना मैं सागौन की, जिनमें कल पताम दिया था, तो आज उनको ठोक रहे हैं आपस में जोड़ के। और अभी उनके ऊपर पीली मिट्टी करवा दूंगा, अस्तर करवाना है मुझे और जल्दी से जल्दी भिजवानी है। हमारे यहाँ पर ये काम बहुत ही खतरनाक है कि मान लो मिस्त्री जो चुनाई वाले होते हैं ना, वो एक दिन की छुट्टी नहीं करेंगे और टाइम पे अपना सामान नहीं बताएंगे कि हमें क्या चाहिए। तो फिर क्या होगा कि मैं हमारे ऊपर प्रेशर आता है कि जल्दी से जल्दी चौखट बना के दो, नहीं तो हमारे मिस्त्री का काम रुक जाएगा। फिर इसी तरह का सीन चलता है। तो अभी जल्दी से जल्दी उनके ऊपर लगाए हुए हैं ताकि वो बन के उड़ जाए। और चलिए अभी चलते हैं, लोहे वाली दुकान पे जाऊंगा। ये क्या, शायद माउस गिर गया नीचे, चलो कोई बात नहीं, उठा लेते हैं। अभी लोहे वाली दुकान पे चलता हूँ और वहाँ पे काम देखना है मुझे अभी क्या चला हुआ, क्योंकि आज गाड़ी लोड करवानी है। जो खिड़कियाँ कल ठीक करवाई थी ना, कल नहीं शायद परसों, हाँ परसों ठीक करवाई थी वह खिड़कियाँ, तो सभी तैयार हो चुकी हैं। तो आज उनको लोड करवा दूंगा और देखते हैं क्या साधन की सेटिंग बैठती है, क्या कुछ रहता है। क्योंकि जगवीर को बोला तो था आने के लिए, लेकिन संडे का दिन होता है, तो संडे के दिन तो यही है कि सब अपने अपने कामों पे लगते हैं। तो चलिए एक बार लोहे वाली दुकान की तरफ जाके आता हूँ, फिर अपडेट दूंगा आपको कि भी क्या रहा वहाँ पे। थोड़ा नील तैयार कर रहा है, अभी नीचे चौखटे हैं। देखिए चौखट तो तैयार हो चुकी है। अभी इसमें थोड़ा टाइम लगेगा क्योंकि इनकी मिलाई वगैरह प्रॉपर करनी पड़ती है, जो कलम होती है ना इनकी। और ये इसका एंगल ठीक चेक कर रहा है कि भी इसका एंगल ठीक बना या नहीं बना। तो अभी जाना तो था लोहे वाली दुकान पे, लेकिन वापस ऑफिस में ही जा रहा हूँ क्योंकि मंगलवार को जाना है जिंदल हॉस्पिटल में। तो इसलिए पर्ची जो यहाँ पे OTP नहीं आ रहा, अभी भी पता नहीं उनकी साइट में क्या प्रॉब्लम है। नेट वगैरह तो सब चल चुके हैं, लेकिन अभी उनको फ़ोन करके बोला था तो उन्होंने लिंक भेजा है, उसके ऊपर पेमेंट करता हूँ अभी, और फिर हमारी पर्ची बन जाएगी। जी हमारे सारे सागवान वाले नग तैयार हो चुके हैं। ये देखिए, ये रखा, बाकी नग ये रखे और दो नग अंदर की तरफ रखे हुए हैं। अभी गाड़ी वाले को बोल दिया है तो गाड़ी वाला आएगा और इन सभी नगों को लेके जाएंगे। तो जी गाड़ी हमारी आ चुकी है, अब इनको लोड करवा देते हैं। 10 मिनट का टाइम लगना है इनको लोड करने में, ज़्यादा तो लगना नहीं। तब जगह डाला लगवा लेते हैं कि पीछे वाला डाला ज़रूरी है क्योंकि लंबी चौखट है ना, तो इसके ऊपर लग जाएंगे फिर आराम से। सारे नग लोड हो चुके हैं और अभी भेजते हैं इनको। लो जी, जितनी पुरानी खिड़कियाँ थी ये सब ठीक हो चुकी हैं। अब सबको ऊपर से काट के और छोटी कर दिया और अब इनको लोड करवाएंगे। देखते हैं गाड़ी वाले के साथ क्या सेटिंग बैठती है, क्योंकि अभी फ़ोन किया था तो वो तो है नहीं यहाँ पे। और ये तैयार हो रही है नई चौखटें। यहाँ पे कराम वगैरह लगा रहे हैं, जो चटकने का कराम लगता है। ये देखिए इस तरह से, और पीछे बाबा इनको जोड़ रहे हैं। पता नहीं हमारे बाबा जी आज अपने आप खुश है, हंसन लग रहे थे काम करते करते भी, नहीं तो चुपचाप काम करा करें। चलो जी, बाबा जी चौखटों में जोड़ के और यहाँ पे रख रहे हैं सभी को। फिर बाद में प्राइमर लगेगा और ग्रिल फिट करके और भेजेंगे। और इस व्लॉग को करते हैं हम यहीं पे समाप्त।
और मिलते हैं आपसे अगले व्लॉग में। तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। जय हिंद, जय भारत, जय माता।